औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं दोस्तों। मैं उम्मीद करता हूँ कि मेरे तमाम दोस्त खैरियत से होंगे और खुश होंगे। तो दोस्तों आज हफ्ते का दिन है तो मदरसा बकरा मंडी लगी हुई है। तो मदरसा बकरा मंडी हर हफ्ते वाले दिन लगती है। बहावल नगर और चिश्तियां के दरमियान है। तो दोस्तों ने मंडी का विजिट करा देना। माशाल्लाह खस्सी बकरे काफ़ी तादाद आए हुए हैं, सेल भी हुए हैं और जनाब तुम रेट भी चेक करावेंगे। ब्रीडर बकरा एक माशाल्लाह बहुत ही प्यारा जनाब आया हुआ मंडी में। दोस्तों अच्छा शौक कराने हैं हमेशा तो और अच्छा शौक ही कराई है। और खस्सी बकरा की लाटा भी चेक करावे। वीडियो के नारा वीडियो को लाइक शेयर जरूर करना है और गुजारिश करना कि जिन्होंने दोस्त अज तक मेरे चैनल गिलानी गोट फार्म सबसक्राइब नहीं किया सबसक्राइब कर लो और घंटी भी दबाओ ताकि इस तरह की हर नवी आने वाली वीडियो तक पहुँचती रहे। तो पहले नंबर पर जनाब ब्रीडर माशाल्लाह चेक करो। मुँह भी पूछने हैं, हाइट भी पूछने हैं, रेट भी पूछने हैं। अस्सलाम वालेकुम भाईजान। पहले नंबर पर तो मुँह की में माशाल्लाह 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 बड़ी प्यारी चीज़ है माशाल्लाह। चंगी जिसामत माशाल्लाह खुली खाला कंड माशाल्लाह चेक करो चौड़ी कंड दे विच। अच्छा दी हाइट की है इस टाइम 42 मुश्किल है 40-41 होनी है 42 नहीं होनी 40-41 है माशाल्लाह। दो दांदा माशाल्लाह बकरे की जिसामत बड़ी प्यारी है। ਇਹਦਾ रेट की मांग रहे हैं। हाँ नहीं रेट प्यार वो पता लगा दूंदा बच्चा फाइनल रेट मांगे 3.5 ज़्यादा साढ़े 3 ज़्यादा फाइनल रेट का यार शहजादा तो है तो पहली वीडियो बना लगा ये तो गल नहीं। अच्छा फाइनल रेट किन्ने दा फाइनल रेट दस 20 नहीं फाइनल दस पूरे 3 लाख का जनाब है बकरा जे। बाकी ये चीज़ मांग सकता चीज़ वो माशाल्लाह प्यारी है क्योंकि चीज़ अच्छी हो तो अगले रेट भी अच्छा मंगते हैं ताकि जनाब कोई हर शौक बंदा शौकीन बंदा लग जाता है। चल के दोस्तों होर जानवर चेक करें खस्सी बकरा के रेट चेक करें आज देखिए हालात ने ईद तो बाद की मंडी है की रेट चल रहे हैं वो भी तुम चल के चेक करेंगे। उस तो बाद एक माशाल्लाह ये भी अच्छा शौक है ये भी तुम चेक करा दे भी माशाल्लाह चंगी नकोड़े फेस तो चंगी जालर के वीडियो तो तुम ना रहोगे इंशाल्लाह ताला मज़ा आएगा। ये माशाल्लाह बंद मत्थे दा फ्रैश 2 दांत चीज़ा माशाल्लाह प्यारियां आ रही ने अजकल। ये चेक करो ਇਹਦਾ रेट की है 260 फाइनल किन्ने दा 2,20,000 का। ये 2 दांत फ्रैश 2 दांत जी होना होया जान जिसामत माशाल्लाह अच्छी है तो 41 हाइट है। ये चेक करो माशाल्लाह फेस नकोड़ा है भी अच्छा खुले वजूदा खुली जालर का माशाल्लाह फ्रै भी चंगी जिसामत बनाने वाला नंबर बोला अगे भी है। ये बकरा भी है कोल ब्रीडर। अच्छा ये मुँह की में ये मुँह की में 6 दांत फैन ये किन्ने दा 280 फैनल किन्ने दा 2.5 दा। ये फैनल 2.5 दा वो जनाब 220 दा। ये जनाब बकरा माशाल्लाह प्यारा है। बाकी चल के दोस्तों होर जानवर चेक करें वीडियो का नाम बनाया। चल के जनाब अगे खस्सी बकरा के रेट चेक करा भी तुम खस्सी काफ़ी तादाद है मौजूद ने। एक खस्सी बकरे पहले ने जनाब ये लाट चेक करा दे भी तुम इस लाट का पूछने रेट की मांग रहे हैं 140 एक रेट मंगते पैन 1.5 लाख बकरे किन्ने ने 13 सारे दुंदे के दोंदे भी ने खस्सी भी ने चौगे भी विच होने चौगे कोई सारे दुंदे ने 13 बकरा की लाट है 1,40,000 रुपया फाइनल कह रहे हैं। बाकी वजन बकरा दस दे हाइट भी दस दे हाइट बकरा की 36 37 35 इस हाइट के बकरे ने। और वजन की गल करिए वजन जनाब 60 किलो 65 किलो 70 किलो इस वजन के बकरे ने विच जनाब मोटे बकरे ने ये 70 हाइट 36-37 किलो तो नहीं है ना हाइट की गल है। वजन जनाब 60 किलो 70 किलो 65 किलो इस वजन के बकरे ने जेड़ा कि इन्हों का लाइव वेट है। और रेट जनाब 1,40,000 साड़ी कोशिश होती जनाब तुम रेट लैके देना ताकि तुम पता हो कि असी की मंडिया जाना तो किस तरह यानी कि परचेज़ करनी है जनाब की रेट चल रहे हैं। इस वजन के बकरे का ये रेट मांग रहे हैं लेकिन जनाब ये बिकेगा घट ही है फाइनल रेट तो नहीं है इस रेट नाल विक जाने ने रेट विकणगे घट मैक्सीमम जनाब 1,15,000 10-15 इस तरह अगर कट्ठी लाट का सौदा हो तो मिल जाती है यानी कि कोई हौला कोई 12 ये जनाब लाट अगे चेक करा दी काले कन्ना वाला बकरा ये चेक करो ये मोना बकरा
ठीक है भाई मोना ठीक है मोना खीरा ये तो अंदर की रेट मंगता पिया मोने का मोने 155 155 फाइनल किन्ने का फाइनल 140 अगर कट्ठी लाट है कट्ठी लाट के लवे 1,20,000 में फाइनल अच्छा कट्ठी लाट किन्ने बकरा दी है ये बकरे 17 सारे दोंदे हां के चौके ही हैं सारे दोंदे एक एक का चौका 1,20,000 नो जनाब ये लाट है ये चेक करो 1,20,000 मैक्सिमम इन्हों का हाइट की गल करिए यानी कि लिस्से बकरे है ने नज़र आ रहा 38-39 हाइट वाले भी बकरे आए हैं 36 हाइट वाले भी आए हैं 37 हाइट वाले भी आए हैं 36 तो प्लस ने सारे घाट वाला हाइट वाला नहीं है वजन की गल करिए वजन 50 kg वाले भी आए हैं 55 kg 60 kg 65 kg इस वजन के बकरे ने इस वजन तक बकरे आए हैं हाइटा माशाल्लाह अच्छियां ने लेकिन जनाब को चंद दिन तुम रख के तैयारी करके तो इन्होंने मजीद वजन वधा सकते हैं यानी कि वजन बढ़ जाएगा और 2 महीने पै ने पिछे इन्हों का वजन होर खुराक दे के बढ़ जाएगा बाकी चल के दोस्तों होर भी खस्सी जानवर चेक करा भी ये भी जनाब खस्सी जानवर ने इन्हों का भी रेट पूछते हैं खस्सी जानवर काफ़ी तादाद है जनाब अज वड्डा जानवर सेल होया मोटा जानवर यानी कि छोटा साइज खड़ा है जो चंगा जानवर से 17.5 लाख की रेंज तक जानवर अच्छा सेल होया मैं भी सेल किए ने लेकिन जनाब वो वीडियो नहीं बना सके लेकिन जनाब मोटा जानवर सुथरा जानवर सेल होया इन्होंने क्या रेट मंगते पे ने फाइनल किन्ने ने फाइनल 80,000 ये जनाब 10 बकरे ने 12 बकरे ने 12 बकरे ने हाइट की गल करिए हाइट इन्हों की भी 36 है 37 है 35 है इस हाइट के बकरे ने लेकिन शामत के देख सकते हैं घट ने शामत नहीं बनाई ये रुखे बकरे ने इन्हों का वजन लाइव वेट जोड़ा भी 40 kg 42 kg 45 kg ये लाइव वेट है कद है ने लेकिन ये जनाब इस तरह के जानवर अगर तैयारी करोगे तो चंगे तैयार हो जाएंगे यानी कि अगे परवरिश करोगे सारी कर ले मेहनत करोगे तो जनाब वजन भी बना जाएंगे इस तरह की चीज़ अगर खरीदना चाहो तो इस तरह मिलती है दोंदे ते खस्सी बकरे ने सारे विच राजनपुरी क्रॉस भी ने छोटे बच्चे भी काफ़ी तादाद आए हुए हैं अज छोटे बच्चे भी तुम चेक करावांगे छोटे बच्चों के भी रेट पूछते हैं खस्सी बकरे बहुत ज़्यादा तादाद में आ रहे हैं खस्सी बकरे अज बहुत अच्छे सेल हुए हैं जी अच्छी क्वालिटी वाले जानवर सन बहुत ज़्यादा सेल हुए हैं बच्चों के रेट बच्चों के भी रेट लेने 2026 की कुर्बानी दे जनाब बच्चे ने उन्हों का भी रेट लेने की रेट मांग रहे हैं क्या रेट मंगते पे लाट का 65,000 पिछे सारे बच्चे खड़े ने 2026 की कुर्बानी दे तो सारे चेक करावांगे 65,000 फाइनल किन्ने ने 60,000 फाइनल 60,000 बच्चे माशाल्लाह सारे क्वालिटियां वाले ने बच्चे ये कि पूरी लाट दे सारे ही क्वालिटियां वाले ने कोई नॉर्मल भी होंगे ने नॉर्मल है ये माशाल्लाह ब्राउन बच्चा चेक करो ये होंगी क्वालिटी वाली चीज़ अगर एक कला कोई लवे तो कला 70 का ये देख लो तो कल्ले कोई लवे तो जेडे नॉर्मल ने 50,000 ये देख लो थोड़ा जहा फर्क है लेकिन चीज़ का फर्क है तो रेट का भी फर्क है ये चेक करो ये माशाल्लाह ये बच्चे चेक करो ये बच्चे होंगे क्वालिटी वाले ये माशाल्लाह बच्चा चेक करो क्वालिटी वाले बच्चे ने ये चेक क्वालिटी वाली चीज़ आप पे नज़र आ जाती है कि जनाब ये क्वालिटी वाली है ये माशाल्लाह चेक करो ये फाइनल किन्ने तक दे दो लाट किन्ने बकरा दी है 14 बकरे ने 14 बकरा की लाट है तो फाइनल किमें दे दसो 1,000 और छाड़ दे किन्ना है 2,60,000 लग जाएंगे पूरी लाट चल दोस्तों होर भी बच्चे चेक करें नंबर बोल अपना 0309 015 86 जनाब रबता नंबर है अगे चल के बच्चे थोड़े बड़े साइज के इन्हों का भी पूछने रेट इन्हों का क्या रेट मंगता भैया सारा कापी फाइनल किन्ने ने फाइनल 75,000 ये बड़ा साइज है थोड़ा जहा उन्होंने तो क्वालिटी वाइज भी है लेकिन साइज छोटा है वो छोटा है बड़ा है थोड़ा जहा बड़े वाल जाओगे तो थोड़ा जहा मुनासिब मिलेगा जिस तरह के राखू छोटा साइज थोड़ा जहा महंगा मिलता है बड़ा साइज थोड़ा जहा घट मिलता है ये जनाब जानवर इन्हों का रेट जे 1 लाख मंगया उन्होंने 75,000 फाइनल किया ये उस तो बाद खस्सी बकरे भी काफ़ी तादाद मौजूद खड़े ने ये चेक करो ये देखो खस्सी बकरे काफ़ी तादाद सेल भी बहुत ज़्यादा हो गए हैं सेल बहुत ज़्यादा हुए हैं मंडी के ये चेक करा दे भी बच्चे माशाल्लाह ये कहीं देर में
तेरे ले ला पैसे क्या मंगला बच्चे का ਇਹ ਬੱਚੇ ਦਾ 65000 फाइनल किन्ने का 62 फाइनल 6000 का ये सारे अगर चारे कोई लवे तो ਚਾਰੇ हाँ 60000 ये जनाब 60,000 चारे मिल जाएंगे। ये साइज भी तकरीबन उस तो बड़े देने चीज़ क्वालिटी वाली है। ये अगर कला लोगे तो 62,000 रुपये का दसे ये तो इस तो ये साइज के बड़े देने लेकिन क्वालिटी का फर्क है खूबसूरती का फर्क है। रेट 60,000 रुपया इन्हों का रेट यानी कि घट है। चल के दोस्तों होर जानवर चेक कराने ये जनाब एक छोटा साइज भी लो तो छोटा बच्चा आजकल 26 की कुर्बानी का बहुत ज़्यादा आ रहा है। अगर लमना चाहो तो अगर कुर्बानी 2000 चेक कर सकते हैं कुर्बानी 2025 का माल नॉर्मल भी आ रहा है बड़ा भी आ रहा है। चंगा जानवर भी खरीदना चाहो तो चंगा भी आ रहा है। चंगा जानवर अज सेल हो गया ज़्यादातर खस्सी जानवर जो बड़ा सी ना सारा तकरीबन सेल हो गया जानवर बहुत घट रह गए ने इस तरह का साइज ज़्यादा रह गया। यदा गाहक थोड़ा जहा नॉर्मल है घट है लेकिन जो सुथरा जानवर है वो वेख्या इस तरह जानवर जोड़े इस तरह के सुथरे जानवर ने ना एक कलर क्वालिटी वाले इस तरह के जानवर ज़्यादातर सेल हो गए हैं। एक चाचा क्या मंगता पिया मुल है ने वो पहले ही मैं कह रहा कि इस तरह का जानवर जो सुथरा है ना ज़्यादातर सेल हो गया। ये किमें लैन चाचा ਜੋੜੀ ਲਈ 225 ਦੀ अच्छा दो जोड़ी ली 225 की ਜੋੜੀ ਲਈ 220 ਦੀ 220 की ਤਿੰਨ ਬੱਕਰੇ ਲੈਣ 3,35,000 तीन बकरे लाए ने 3,35,000 यानी कि 1,10,000 तो सारे ऊपर आए ने। ये जनाब जी लख तो ऊपर वाली रेंज है ना वो बहुत ज़्यादा सेल हुई है यानी कि क्वालिटी 1.5 लाख तक भी बकरे इतने सेल किए ने। मैं जोड़ी सेल की 3,20,000 की और जोड़ी में 2,30,000 की सेल हुई है किसी को यानी कि उस तरह के बकरे ज़्यादा मंगी रहे हैं। तो ये बकरे माशाल्लाह चेक करो वज़न इन्हों का जोड़ा है मैक्सीमम 65 60 70 इस वज़न के बकरे ने लाइव वेट और मुँह च धोंदे ने ना सारे धोंदे ने। ए किन्ने दा बनिया एक दस माशाल्लाह सही लग गया तेन बहुत मुनासिब लग गया। अच्छा ए चिट्टा ते 220 माशाल्लाह बहुत प्यारे लग गए मुनासिब लग गए तो अल्लाह थोड़े नसीबें करे अल्लाह तुम रिज़्क देवे रिज़्क वास्ते लाया रिज़्क रोटी वास्ते लाया अल्लाह तुम रोज़ी देवे माशाल्लाह अच्छे लग गए कलर क्वालिटी भी अच्छी है। बाकी दोस्तों सारी कोशिश है अपडेट देना रेट चेक करना अपनी आज की वीडियो इतने ताकि वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब करना दोस्तों भी शेयर करना। अस्सलाम वालेकुम अल्लाह हाफ़िज़।